तो डिफेंस के मामले में इंडिया पहली बार एग्रेसिव अप्रोच अपना रहा है और बना रहा है अल्ट्रा लॉन्ग रेंज एयरक्राफ्ट। ये एक तरह का बॉम्बर होगा जो अमेरिका या यूरोप के किसी भी देश पे स्ट्राइक करने के लिए पूरी तरह से कैपेबल होगा। यानी कि इसकी रेंज 12,000 किलोमीटर होने वाली है और ये न्यूक्लियर नॉन न्यूक्लियर दोनों टाइप के वॉरहेड ले जा सकेगा। खास तौर पर ब्रह्मोस जैसे सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल, अग्नि-1 बैलिस्टिक मिसाइलें और लेजर गाइडेड बॉम्ब ले जाएगा। स्टेल्थ डिजाइन किया जाएगा। रडार क्रॉस सेक्शन तो बहुत कम होने वाला है। 2036 तक इंडियन एयरफोर्स में शामिल किया जाएगा, ऐसा उम्मीद किया जा रहा है। DRDO हिंदुस्तान एरो लिमिटेड पे मिलकर काम कर रही है।